So today we are going to discuss regarding the quantum number, yes, the quantum mechanical aspect for the structure of atom. Different scientists has given their information regarding the atomic model, Thomson, Rutherford, Bohr. So this is the idea which come out from the Bohr model. So what is there? As we know, the electrons are revolve around the nucleus in different shell. So that how much electrons are present in which shell, how many shells are there around the nucleus, where is the maximum probability of finding the electrons, कहाँ पर इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, कितने इलेक्ट्रॉन कहाँ पर होंगे, वो सब इसमें दिया है. सो क्वांटम नंबर्स आर ऑफ फोर टाइप्स. प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, एजीमुथल क्वांटम नंबर, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर एंड स्पिन क्वांटम नंबर. सो फोर क्वांटम नंबर्स है. प्रिंसिपल क्वांटम नंबर इज डिसाइडेड बाय एन एंड इट गिव्स द आइडिया अबाउट नंबर ऑफ मेन शेल अराउंड द न्यूक्लियस. Then azimuthal quantum number is designated by L. It gives the idea about the orbital. We can say subshell also. It gives the idea about the orbital, in which orbital the electrons is there. Then magnetic quantum number M. It is the suborbitals, means how much suborbitals are there in the orbital. So it gives the idea about the suborbital present in the orbital. And last is the spin quantum number. This spin quantum number gives the idea about the movement of electron, how the electrons are revolving, electron kaise ghumte hai, spin kaisa hai uska. So all are connected with each other, all are connected with each other. So this principal quantum number n is 1, 2, 3, and 4, first shell, second shell, third shell, fourth shell. But the value of L can be calculated at L is equal to n minus 1 value. L is equal to n minus 1 value means for n equal to 1, L equal to 0. 0 means single value. N equal to 2, L equal to 0 and 1. It's two values. N equal to 3, L equal to 0, 1, 2. N equal to 4, that is 0, 1, 2 and 3. So that 0, 1, 2 and 3 is what? Actually, 0 represent the s orbital, 1 represent p orbital, 2 represent d orbital and 3 represent f orbitals. So these are the orbitals which are present in the main shell. 0 represent s orbital, 1 represent p orbital, this 2 represent d orbital and 3 represent f orbital. So by knowing the value of L, means azimuthal quantum number, इसकी वैल्यू अगर अपने को पता है तो वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ मैग्नेटिक क्वांटम नंबर. मैग्नेटिक क्वांटम नंबर एम की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं? द वैल्यू ऑफ एम इज इक्वल टू 2L प्लस 1. 2L प्लस 1 मींस इफ L इक्वल टू 0, अगर L इक्वल टू 0 है तो M इक्वल टू 2L प्लस 1 इक्वल टू 1. मींस L इक्वल टू 0 फॉर s सब ऑर्बिटल, s ऑर्बिटल एंड इन दिस s ऑर्बिटल how many suborbital is there? 1. Because the magnetic quantum number gives the idea about suborbital. If L equal to 1, then P orbital, M ki value kitne aayengi? 3. L equal to 2, matlab D orbital, to M ki value kitne aayengi? 5. L ki value agar 3 hai, matlab F orbital, to M ki value kitne aayengi? 7. What does it mean? S orbital contain 1 suborbital. P orbital contain 3 suborbitals, D orbital contain 5 suborbitals and F orbital contain 7 suborbitals. This understanding should you have. ये बिल्कुल मालूम होना चाहिए आपको, क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में इसके ऊपर कुछ ना कुछ क्वेश्चन आता ही है. अब इंपॉर्टेंट क्या है? ईच सब ऑर्बिटल, व्हाट इज द सब ऑर्बिटल एंड व्हाट इज द रोल ऑफ सब ऑर्बिटल. सो ईच सब ऑर्बिटल हैव इलेक्ट्रॉन्स एंड मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन्स इज देयर इन ईच सब ऑर्बिटल. हर एक सब ऑर्बिटल में 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं. 2 इलेक्ट्रॉन है एक सब ऑर्बिटल में, इसका क्या अर्थ हुआ कि यस ऑर्बिटल में एक सब ऑर्बिटल है तो 2 इलेक्ट्रॉन होंगे. तो ऐसे कैसे? यस सब ऑर्बिटल में एक सब ऑर्बिटल है तो 2 इलेक्ट्रॉन होंगे.
पी ऑर्बिटल में तीन सब ऑर्बिटल है तो टोटल छह इलेक्ट्रॉन होंगे। डी ऑर्बिटल में पांच सब ऑर्बिटल, पांच गुना दो दस इलेक्ट्रॉन होंगे। एफ ऑर्बिटल में सात सब ऑर्बिटल है तो सात गुना दो चौदह इलेक्ट्रॉन होंगे। तो इससे अपने को क्या पता चला, एस ऑर्बिटल कंटेन वन सब ऑर्बिटल एंड मैक्सिमम ऑक्यूपाइंग कैपेसिटी ऑफ एस ऑर्बिटल इज टू इलेक्ट्रॉन। पी ऑर्बिटल कंटेन थ्री सब ऑर्बिटल एंड मैक्सिमम ऑक्यूपाइंग कैपेसिटी ऑफ पी ऑर्बिटल इज सिक्स इलेक्ट्रॉन। लाइकवाइज डी ऑर्बिटल मैक्सिमम टेन इलेक्ट्रॉन, एफ ऑर्बिटल मैक्सिमम फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। सो बाय नोइंग दिस, सो वंस यू नो हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर इन विच सब ऑर्बिटल, नाउ जस्ट कम टू दिस प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। सो इफ प्रिंसिपल क्वांटम नंबर इज फर्स्ट शेल, फर्स्ट शेल कंटेन एस, द वैल्यू इज जीरो। सो जीरो मीन्स ऑर्बिटल यस, टू टू मीन्स जीरो एंड वन, जीरो एंड वन मीन्स एस एंड पी, थ्री थ्री मीन्स एस पी एंड डी, एंड फोर मीन्स एस पी डी एंड एफ। सो वंस वी got the information about the azimuthal quantum number, we can able to know the values. So first shell contain s electron, second shell contain s and p, third shell contain s p and d, and fourth shell contain s p d and f. So the maximum occupying capacity of s orbital is 2, so s orbital maximum occupying capacity is 2 electron. S and p means 2 and 8, 2 and 6, this third is 2 plus 6 plus 10, and fourth is 2 plus 6 plus 10 plus 14. So you will find that the first shell contain maximum 2 electrons, second shell contain maximum 8 electrons, third shell contain maximum 18 electrons, and fourth shell contain maximum 32 electrons. This electronic configuration, ye wala electronic configuration aap 9th mein padh chuke ho, लेकिन अभी ये थोड़ा सा डिटेल में, पहले तो मालूम था कि पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे शेल में आठ, लेकिन पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन लेकिन वो कौन से सब सेल, कौन से ऑर्बिटल में, अभी अपने को पता चल जाए। क्योंकि यस ऑर्बिटल में एक सब शेल है, वो एक सब शेल कैसी होगी, उसमें इलेक्ट्रॉन दो है तो वो कैसे होगी, दैट इज गिवन बाय द स्पिन क्वांटम नंबर। एक अगर ऐसे सबशेल है, जैसे एक ऐसे सबशेल को ऐसे ड्रॉ करते हैं, बाद में भी ऐसे आएगा, एक सबशेल को ऐसे ड्रॉ करते, दैट वन सबशेल कंटेन टू इलेक्ट्रॉन्स एंड दैट टू इलेक्ट्रॉन्स हैविंग, वन इज हैविंग क्लॉकवाइज स्पिन, एक ऐसा घूम रहा और दूसरा ऐसा, तो उसके स्पिन को लिखने के लिए कितना लिखते हैं, एक की स्पिन हो गई प्लस हाफ और दूसरे की स्पिन हो गई माइनस हाफ, तो उसको लिखते समय कैसे लिखेंगे, ऐसे दो ऐसे एरो है तो एक इधर जा रहा और एक इधर। सो दिस टाइप ऑफ नोटेशन यू हैव टू पुट इन ईच सब ऑर्बिटल, देयर इज टू इलेक्ट्रॉन, वन इज हैविंग क्लॉकवाइज स्पिन एंड अनदर इज हैविंग एंटी क्लॉकवाइज स्पिन। सो दिस इज आइडिया अबाउट द क्वांटम नंबर एंड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, हाउ मच इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट इन द मेन शेल एंड हाउ मच इलेक्ट्रॉन्स आर अकोमोडेट मैक्सिमम इन द सब ऑर्बिटल। सो ऑर्बिटल इज व्हाट, ऑर्बिटल दिस एस पी एंड डी, वी विल टेक द स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्बिटल जस्ट आफ्टर दिस, इसके बाद में लेंगे अपने स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्बिटल। लेकिन ये जो ऑर्बिटल है एस पी और डी, ये क्या है, व्हाट इज द ऑर्बिटल, मतलब क्या है, इसको बोलना था इनको, एटम में न्यूक्लियस के सराउंडिंग में अलग अलग शेल में इलेक्ट्रॉन्स। सो शेल के अंदर ऑर्बिटल, इट मींस द पोर्शन, थ्री डायमेंशनल पोर्शन वेयर द मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द इलेक्ट्रॉन्स इज देयर, मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द इलेक्ट्रॉन्स इज देयर, दैट इज द ऑर्बिटल। तो इसके बाद वाली जो वीडियो है इसमें हम इसके बारे में पढ़ेंगे। ओके okay?